दोनों आरएस जो है हमारी, उनका फ्लाई बाय लेंगे। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं RS 200 उज्जैन राइडर। मैं हूं आपका भाई ऋतिक शेर, और बड़े दिनों के बाद आज संडे राइड का प्रोग्राम बनाया हमने। ये तीनों खड़ी है हमारी बीस्ट। ये कुशाल भाई की एम्प्टी फुल कंप्लीट लाते से ही भाई ने मॉडिफाई करवा ली। सारी चीजें जो जो उनको लग रही थी सारी उन्होंने लगा। ये हमारी गैंग, निर्णय भाई, ये डाकू ये हमारे दिव्यांश भाई, अर्ज भाई, और ये हमारे हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। और ब्लॉग में हमारे साथ पुलिस वाले। सो फाइनली गाइज आ चुके हैं लोकेशन पे, विक्रम उद्योगपुरी हमारी, और यहाँ की लोकेशन आपको दिखाऊंगा। और इनकी चल रही सिनेमेटोग्राफी बिल्कुल कॉपर वाली, बादशाहगिरी हो रही है। इनके इलाके में एंट्रेंस नहीं करना। और ये खड़ी गाइज हमारी बाइक, कुशाल भाई की एमटी पीछे, RS हमारी, और निर्णय भाई तो गाड़ी ही नहीं छोड़ रहे हैं यार। फाइनली गाइज अब बना रहे हैं फ्लाई बाय। थोड़े रील के कंटेंट शूट किए अभी, गाड़ियों के सिनेमैटिक्स बनाए, और अब जा रहा है निर्णय। तो देखते हैं फ्लाई बाय बनाते हैं। उसकी गाड़ी में भी लगा हुआ एग्रापोविक मिनी, और हमारी गाड़ी में भी लगा हुआ एग्रापोविक लार्ज। इसका अभी तक फ्लाई बाय साउंड नहीं सुनाया था मैंने आपको, तो पहले आपको सिंगल गाड़ियों का फ्लाई बाय सुना देते हैं। उसके बाद में फिर दोनों RS जो है हमारी, उनका फ्लाई बाय लेंगे। फाइनली गाइस अभी निर्णय की गाड़ी का साउंड सुना आपने, अब हमारे एग्रापोविक का साउंड सुनाते हैं आपको। तो गाइस सुन के बताइएगा साउंड कैसा लगा एग्रापोविक लार्ज और एग्रापोविक मिनी का, दोनों RS में। और ये हमारा भाई निर्णय। और फाइनली गाइस आपने साउंड भी सुन लिया है। अब तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको निर्णय की इंस्टाग्राम मिल जाएगी। हमारे भाई की भी इंस्टाग्राम आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और अपनी तो है ही गाइस। तो चलो खत्म करते हैं, एंड करते हैं। बाय बाय गाइस। नहीं, बाय बाय गाइस। जय श्री महाकाल। फुल अच्छा गिरी गाइस। चलो गाइस, बाय गुड बाय। अब मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब।